11,000 BTU में 1 टन के इन्वर्टर विंडो एसी का स्टॉक हमारे पास पहुंच चुका है। ये बिल्कुल ब्रांड न्यू और डब्बा पैक एसी है। ये देख लें, इन्वर्टर टेक्नोलॉजी में 14,000 BTU में भी इसमें आपको स्टॉक मिल जाएगा, 11,000 BTU में भी मिल जाएगा। और ये हमने एक डब्बा, एक जो है इसका बॉक्स ओपन किया है, तो इसका डिज़ाइन चेक करें, शेप चेक करें, बहुत ही डिसेंट सी शेप है। और बिजली ये देख रहे हैं सिर्फ और सिर्फ स्टार्टिंग में ये 3.5 एम्पेयर ले रहा है, रनिंग में 2.5 एम्पेयर ले रहा है। तो इसको आप रिमोट से भी ऑपरेट कर सकते हैं, डिजिटल टच पैनल से भी ऑपरेट कर सकते हैं। पूरे पाकिस्तान में कैश ऑन डिलीवरी का ऑप्शन भी है, आप शॉप से करके भी ले सकते हैं। ऑनलाइन ऑर्डर के लिए आप हमारे नंबर के ऊपर रब्ता कर सकते हैं। अगर आपने शॉप से करनी है तो शॉप से करके भी ले सकते हैं। हमारी शॉप के लाहौर में लिबर्टी गोल चक्कर के साथ है, बिग सिटी प्लाजा, उसकी बेसमेंट में 43-44 नंबर शॉप है। यहाँ पर आप फिजिकली विजिट करके ले सकते हैं। अगर आपने ऑनलाइन ऑर्डर बुक करवाना है तो ऑनलाइन ऑर्डर बुक भी करवा सकते हैं।